अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह तो तुम वेखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। तो जनाब भाइयों से एक पार्ट की वीडियो लैके हाजिर हो जनाब। माशाल्लाह मुंह दो दांत पहला सूआ सूए और फुल सहज जनाब दो दांत पट्टा की जिसामत इस तरह बहुत मुश्किल नाल तुम वेखियो सर। बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ है। फुल सहज लंबाई कलर कद हवाना नकौड़ा झालर जनाब हर पॉइंट है माशाल्लाह पूरी है। पहलन पाठे जनाब एक सूआ सूए तो जनाब तले जनाब पाठे पे एक बादी वो भी तुम तसलियां चेक करा देना। पहले जनाब मुँह पाट के भाई ने बताया चेक करा देव। ये जनाब चेक करो माशाल्लाह मुँह दो दांत इस टाइम पहला सूआ सूई है माशाल्लाह दो दांत और हवाना माशाल्लाह चेक करो बेहतरीन माशाल्लाह हवाने चे पई। और पाठ भी जनाब ये तले मादी है जनाब एक पाठे पे जनाब बहुत ही प्यारी पाठे। जिस तरह जनाब एक पाठ तले पे 2 महीने दूध पींदी रहे इंशाल्लाह इस बकरी का तो 2 महीना बाद जनाब ये पाठ माँ की जिसामत हो जासी। बहुत चंगे ये जनाब पाठ लैके आए माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। ये चेक करो लमुड़ देवण होता नसीब की गल। बाकी इस तरह जानवर जनाब तुम बहुत ही घट वेखण मिल से। ये वेखो जनाब बच्चे आते दुध पिवा रहे कली होते जनाब दुध पिवा रहे तसली ना मेरा बिरा चेक करो। तो बाकी ऑनलाइन पूरे पाकिस्तान जो शहर जाके भेज सो। बाकी ये रेट तुम दस देव रेट है 45,000 मंगना बाकी तुम 42,000 की फाइनल लग सी 42,000 की। नंबर स्क्रीन पर व्हाट्सएप चलता पे ऐसे मिला लो।